फ्रेंड्स, होप यू आर डूइंग वेल। आजकल का जो मौसम चल रहा है नमी वाला, बारिश वाला, इसमें नज़ला, खांसी, जुकाम ये मोस्ट कॉमन है। हर एक व्यक्ति को जो है ये प्रॉब्लम हो रही है। इसके साथ साथ जो है फ्लू और फीवर की प्रॉब्लम भी, ये भी सिम्टम्स अराइज हो रहे हैं। एस्थमा और ब्रोंकाइटिस का भी जो पेशेंट हैं उनके जो प्रॉब्लम है, उनके सिम्टम्स जो हैं वो एग्रावेट हो जाते हैं। कफ जो है उनका ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगता है। अगर आप एक अच्छी मेडिसिन ढूंढ रहे हैं, इफेक्टिव हो, अच्छे से वर्क करे और रूट पे काम करे, तो मैं आपके लिए बहुत अच्छी कफ ड्रॉप्स लेकर आई हूँ। जर्मन की मेडिसिन है ये, एपोटस एडल 7 कफ ड्रॉप्स हैं ये। और अगर आपको किसी भी टाइप का कफ है, वेट कफ है, ड्राई कफ है, स्पाज्मोटिक कफ है, वूपिंग कफ है, तो हर एक कफ में ये बहुत अच्छा काम करती है। और अगर छाती में से बलगम नहीं निकल पा रहा है, बलगम जो है सूख रहा है, ड्राइनेस हो रही है बहुत ज़्यादा, उसमें बहुत अच्छा काम करेगी। होर्सनेस है, भारी भारीपन लगता है आपको, उसमें बहुत अच्छा काम करेगी। इसके साथ साथ जो फ्लू और फीवर की जो सिम्टम्स आते हैं उसे भी रोकेगी। एस्थमा और ब्रोंकाइटिस के जो पेशेंट्स हैं उनमें जो कफ प्रोड्यूस होता है, ड्राई कफ बहुत ज़्यादा रहता है, स्वेलिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है उनमें, उसे भी ये रिड्यूस करेगी। इसके साथ साथ आपको ये लेनी कैसे है, ये आपको 3 टाइम लेनी है। 10 ड्रॉप्स आपको बिफोर योर मील, खाने से आधा घंटा पहले ये ड्रॉप्स लेनी है। इसको 1 मंथ आप यूज़ कीजिएगा। और जैसे जैसे अगर आपको स्थिति अपनी सही लग रही है तो जो आप डोसेज है वो रिड्यूस कर दीजिए। 3 डोजेज़ अगर आप ले रहे हैं दिन में, तो आप उसको 2 डोजेज़ लेना स्टार्ट कर दीजिएगा। इसके साथ साथ खान पान का भी अपना ध्यान रखिएगा। ठंडा बिल्कुल मत लीजिएगा, खट्टा ठंडा इन चीज़ों से बचेगा। खासकर एस्थमा वाले पेशेंट और ब्रोंकाइटिस वाले पेशेंट जो है, जिनको एलर्जी है इन चीज़ों से, वो इस मौसम में बचे रहिए। और ये ड्रॉप ज़रूर यूज़ कीजिएगा, मेरे कहने पर बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।